सर छुआ को टिके सामान्य थंडा सर्दी होता थंडा तो कमीगला ज्वर भी ना बट सर काश छाड़ूनी काश एत दिन है सप्ताह 10 दिन है सर काश छाड़ूनी काशी काशिकी छुआ पूरा बेदम हो जाऊँगी रात शुई पारुनी निश्वास नहीं पारुनी पेली हो निश्वास जोर चलुची पेली हो। नमस्कार। आज आम गोटे सीजनल प्रॉब्लम जोटा आम कहवा आजमा आजमा उपर आज डिस्कस करवा आम सीजनल आजमा बोली कहवा सीजनल ब्रोंकाइटिस बोली कहि परिबा के जन ताको आस्थमा बोली कहते बट एक्चुअली सेटा आजमा कहुए। तो आम ताहार उपर आज डिस्कस करवा जोटा बर्तमान आम कहवा बहुत राइजिंग ट्रेंड रे अछि कहीं बर्तमान सीजन टा एक्चुअली से बहुत पेरेंट्स मैंने आसुन पिला को लेकिन सिमिलर कंप्लेन नहीं आज आम तापर किसी डिस्कस करना। वीडियो भल लगे आपको लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे। अच्छा एबे आमे आसीबा पॉइंट को जे फास्ट आमे कहबा आजमा मु आगु फास्ट कहि दे आजमा गोटे रोग नुहे जानता आजमा आपनकर गोटे हो गोटे एलर्जिक प्रॉब्लम आपन कहि दो जिंसटा कोन एलर्जी माने कोन आमे किछि गोटे जिंस खाइलु बा लगै देलु बा कोन गोटे देह लागियोला फळि जाउछि संगे संगे सेला एलर्जी। आजमा प्रॉब्लम टा स्टार्टिंग में एक्चुअली गोटे एलर्जी पई नॉर्मली कोन वे मु आपन आगु भी गोटे वीडियो रे कहि जे हमर लंग्स अछि ना हमर लंग्स धरन हमर एयर पाइप रोइला एयर पाइप रे दीटा दीपट अछि हमर लंग्स ये रहा आपंकर लंग्स रहा लंग्स भीतर को गला पर एयर वे गुड़ाक टे छोट हो जाए तापर बहुत छोट हो जाए बहुत छोट हो आल्वियोली सब अच्छे जो एयर सेक बा जो गैस एक्सचेंज हुए ये जो छोट छोट एयर वे गुड़ाक जो रोचे नॉर्मली कौन हुए एयर देखिए जो जाऊँगी जो एयर पाइप टा जिते किसी गोटे एलर्जी है देहर किसी गोटे जिन डस्ट पार्टिकल्स हो स्मोक हो भाइरल इन्फेक्शन भाइरस हो जिते भीतर को जाऊँगी आमर लंग्स नॉर्मल रिएक्शन है से कौन कर किसी स्पुटम फॉर्मेशन कर डस्ट पार्टिकल भाइरस टाक ट्रैप करने चाहिए केते जन पिलांकर कौन हुए नॉर्मली जो रिएक्शन टा भारी सीवियर हो जाए माने कौन हम से जो एयर पाइप रहा से कंस्ट्रिक्ट हो माने चापी तार जी तार डायमीटर थी से कमिकी पूरा छोट हो सहित भर सिक्रेशंस जो लाल भाया जिनसा स्पोटम जोटा कहते कफ भाया जिनसा सिक्रेशंस हम ता सहित भर इनफ्लेमेशन फुली से जिनस फुली भर सेल्स गुड़ाक इनफ्लेमेड हो यही कारण कौन हुए ना धरतु गोटे गोटे यहाँ गोटे जिन बर्तमान आम कह धरतु गोटे एयर पाइप देकरी जो पवन टा जाऊँगी से एयर पाइप टा कंस्ट्रिक्ट हो जाऊँगी जो एयर पाइप टा छोट हो जाऊँगी जाम हो जाऊँगी निश्वास टा माने से पटे देकी परफेक्टली पिलाटा नौ तो नहीं पारे ना मुझे देखा धरतु ये रहा एयर पाइप एयर देखिए आम एयर टा जाऊँगी एयर पाइप टा सडनली कौन है ना किसी एरिया कंस्ट्रिक्ट हो गला एमती तो आ द्वारा पवन टा तो परफेक्टली जापर पवन जापर कहीं सेल्स इनफ्लेमेशन है भर सिक्रेशंस म्यूकस फिकस सब जमीगला आईटा डायमीटर टा जी रहा कथा डायमीटर टा कमीगला पवन जापर तो द्वारा कौन हो पिला को सफोकेशन अणनिश्वास भाया प्रॉब्लम टा फील हुए। तो ये जो आजमार तार मूल प्रॉब्लम टा है यहाँ एक्चुअली तो आजमा जो जिनसटा फास्ट आप कही गोटे रोग नुहे यहाँ गोटे आम बॉडी रिएक्शन आम हाइपर एक्टिव एयरवे बोली कहू समटाइम्स मैंने किसी गोटे जिन जो गोटे हाइपर रिएक्शन देखिए प्रॉब्लम टा हुए। तो समटाइम्स आर कारण भी बहुत अच्छे मुझे डिटेल्स को जी बट आजमा जानी था यहाँ गोटे एमती जिनस जार ट्रिटमेंट नॉट अवेलेबल ताको आम कौन कहना यहाँ गोटे रिलैप्स माने वैक्सिंग वेनिंग टाइप जिनसा मैंने रिलैप्स हम पुणी कमिज पुणी बाहर पुणी कमिज आमर आजमार ट्रिटमेंट जहाँ आम दौरान जानी था केवल डिजीज को सप्रेस कर रखापी पूरा कंट्रोल रखापी तार अर्थ पिला आप जानी था जी पिला आम आजमा कहू मिनिमम 6 इयर्स ना पर्यंत प्राय पिला ठंडा काश कफ हो पेलिया प्रॉब्लम हुए बट समस्त आम आजमा कहबानी कम से कम 6 वर्ष ना पर्यंत कहीं 6 वर्ष भितर प्राय 60-70% पिला जो मानकर चाइल्डहुड टाइम बहुत छोट बेले जो कफ काश पेलिया प्रॉब्लम थाए 6 वर्ष बेलू प्राय पिला ठीक हो जाए तो आजमा कहना 6 वर्ष पर जब सिम्पटम्स गुड़ाक परसिस्ट करुचे हाँ आजमा बोली आम कहीपर टिपिकल सिम्पटम जब रहा बट इंटरेस्टिंग कथा हूँ से पिला भितर 80 to 90% पिला पाखापाखि 12 वर्ष बेलू सिम्पटम्स गुड़ाक धीरे धीरे चली जाए जदि आपन ट्रिटमेंट को आधार करते आप ट्रिटमेंट को ठीक भाव में फॉलो करते जब आप हापाजार्ड ट्रिटमेंट रहा 12 वर्ष पर भी रही पिला आप फैमिली जेनेटिक्स अच्छी प्रॉब्लम ताले हो पारे 12 वर्ष पर भी जिनस तो ये आप जिन जोटा आप फास्ट बुझीमा जरूरी
एबे पॉइंट को आसबा जे आजमा जो हुए जिनसटा एक्चुअली को कारण पई बा को जिनस ट्रिगर करे ताको माने भीतर तो रहिला जिनसटा एलर्जीटा बट किछि जिनस अछि जोतरे एटा ट्रिगर हो जाए बढ़ी जाए तो ता भीतर फास्ट जिनस हम कहबा जे तार जेतिक आपन एनवायरनमेंट माने जेतिक आपन कहबा पोल्यूशन प्रॉब्लम डस्ट स्मोक फॉग जेतिक आपन शीत दिन स्टार्ट हो जाउची तो जेतिक ठंडा हवा पवन सो जिनस एक्सपोजर होला हेतु स्टार्ट हो जाए बा आपनकर घरे आपनकर हाउस होल्ड जिनस जेमति आपनकर घरे स्प्रे यूज करछन्ती बा आपनकर डी यूज करछन्ती बा सैनिटाइजर यूज करछन्ती स्प्रे मारछन्ती किचन रे आपनकर रोसे होउची धुआं छुको बाहर पडुची सेतरे पिला मुंह को लागि जाउची तो ये हाउस होल्ड जिनस आप घरे इंडोर प्लांट रखिछन्ती इंडोर प्लांट्स जो पॉलेन्स गुडा को जोडा गुडे तार गछर लागि से सब जिनस लागि घरे पेट्स रखिछन्ती तो पेट्स रो जो रोमो गुडा से गुडा उड़ी उड़ी सेटा नाकर बाजिक सेथरे ट्रिगर हुए प्रॉब्लम बाहर तो सेटा प्रॉब्लम नेक्स्ट है आपंकर घरे आप झाड़ुंट डस्टिंग कर ब्लांकेट झाड़ दौरान बिछा झाड़ दौरान सफा क्लीन कर तो डस्टिंग समय से जो डस्ट उड़ूसी सी गोटे प्रॉब्लम जिनस किसी ड्रग्स किसी मेडिसिन अच्छे से मेडिसिन गुड़ाक पिला को नेला माने जमी पेन किलर है आस्पिरिन्स है एगुड़ा दवा ध्यान रखा कथा से नॉर्मली अटैक्स गुड़ाक भारी पड़े बाकी पिला आपंकर किसी गोटे भाइरल इन्फेक्शन ठंडा सर्दी तो छुआ भारी कमन ना रिपीटेड प्रति मासरे निहाती तो थे हम छुआ नॉर्मली 2-3 वर्ष पर्यंत सब छुआ मिनिमम गोटे थर ठंडा सर्दी काश कफ ये सब गोटे मसरे थोड़े निहाती हम तो आ द्वारा कौन हुए से भाइरल तो चलो देहर चलो ज्वर कमीगला ठंडा कसे कमीगला बट काश कम ना काशटा आस्ते आस्ते आगे सीवियर हम आप जिते कफ सिरप दिखाते जहाँ दिखाते कम तो यहाँ गोटे ट्रिगर भाया कम करे तो सीटा भी ओबेस पिला जो मैंने बहुत मोटा पिला नॉर्मली कौन हुए चेस्टा रेस्ट्रिक्ट हो जाए पेली हवा प्रॉब्लम स्टार्ट हुए तो बहुत बयस अनुपात जो अधिक वजन होगा से प्रॉब्लम स्टार्ट हो जाए रिफ्लक्स गैस एसिडिटी बारंबार ओकार बा एसिडिटी खटा हाकुटी हो बाहरी आस खाद्य अम्ल हो पित्त हो तो सेगुड़ा आसिक ट्रिगर कर जाए ये आप जो एयरवे अच्छे से लगिक नॉर्मली काश कफ पेली हवा भाई प्रॉब्लम गुड़ाक स्टार्ट हुए तो ये सब जिन गुड़ा कले नॉर्मली कहे ट्रिगर आप सहित गोटे इंपोर्टेंट जिन फैमिली हिस्ट्री जदि आप घरे फैमिली माने बापा और माँ स्पेशली जब आस्थमा आजमा अच्छी ग्रांड पेरेन्ट्स मैंने छुआर ग्रांड पेरेन्ट्स भी सेमती किसी हिस्ट्री अच्छे तो से केस भी तार किछिटा इंपैक्ट छुआ उपर रहिबो तमने से जिन पिला मानकर नॉर्मली ये समस्या गुड़ाक अधिक हुए तो ये किसी कारण जो आजमा प्रॉब्लमटा प्रेसिपिटेट हो जाए ट्रिगर हो जाए अच्छा नेक्स्ट आम आसवा आजमा जो जिनसा हुए तार एक्चुअली सिम्पटम्स केमती आम कौन गेस करवा नहीं छुआ यहाँ नॉर्मल ठंडा काश हो आजमा भाया किसी सिम्पटम्स रोचे मुझे गोटे जिन कहीदिए जमी फास्ट कह प्रति मसरे थे तो ठंडा सर्दी काश छुआ को हम बट ता सहित कौन नॉर्मली ज्वर हुए ज्वर है ना छुआ को पिला रात भल था यही जो जिनस गुड़ा कहली जो ट्रिगर गुड़ाक जब किसी एक्सपोज हो देखी हाँ किसी गोटे दिवाली थी पटाका फुटेदेले बा आप मार्केट चलीगले धूली बाजी होता किसी गोटे एक्सपोजर आप हिस्ट्री अच्छी लास्ट 2 दिन भितर प्लस पिला आपंकर किसी ज्वर भर ना रात शोला हठात उठले उठिक काशला बहुत दिन हठात काश स्टार्ट होगा पिला निश्वास नबार तकलीफ हो अटैक्स गुड़ाक रिपीटेड होने एमती मसरे थर नुहे प्रति 10 दिन थे हो जाए आउ थे काश स्टार्ट है छाड़ू नहीं सहित आलर्जिक सिम्पटम रोचे स्किन आलर्जी है आलर्जिक राइनाइटिस मैंने धरत पिला निश्वास नबार तकलीफ हो पाटी बाटे खोलिक निश्वास नौ सब रात शोला घड़घड़ घड़घड़ साउंड हो पिला निश्वास नबार प्रॉब्लम हो सका उठला मैंने बहुत छिंक फिंक स्टार्ट हो जाए सब नाक मकुचुचे आखि मकुचुचे एगुड़ा है आलर्जी सिम्पटम्स जो ये सब जिन भी रहा सहित ये सिम्पटम्स नोटिस कर टिपिकल जिन कौन डिस्निया माने कौन ब्रेथलेसनेस छुआ अणनिश्वास फील कर पिला जोर जोर पेली हो सहित अणनिश्वास कौन मत भल लगुन निश्वास नहीं पारे ब्रेथ डिस्निया कहुए ब्रेथलेसनेस कहुए तो काश हो सहित डिस्निया हो माने ब्रेथलेस हो सहित हुइजिंग माने आप देखते ना जोर हसिले गोटे जो हुइजिंग साउंड है ये जो साउंडटा आपको हुइजिंग कहुए पिला आप हुइजिंग गुड़ा बहुत समय जना पड़ जाए एत सीवियर होते आप तार काशरू जाणी पकेबे समटाइम्स पिला चेस्ट स्टेथ पकईक आम देखुचे ना भितर हुइज अच्छे ना नहीं बट सीवियर केसेस गुड़ा एमती भी शुणा ऑडिबल हुइज बोली कहुए तो सेमती किसी जिन रहा पिला आप शोला बेलू डिस्टर्ब हो रात देखिले एत काश हो शोपारे छुआटा शोला माने काश स्टार्ट हो पेली हो पिलाटा आ सहित पिला हसुची जिते पिला जंप धाँ दपड़ा कर दूसरी एक्सरसाइज टी हो जाए बहुत जोर चिल्ले दूसरी किसी गोटे फैटी जिन एकदम ऑयली जिन किसी गोटे खाईदेला एसिड फेसिड होकर पेली हवा स्टार्ट हो गला ये जिन गुड़ाक जदि अच्छे आप पिलार ता सहित आप जमी कहली काशटा परसिस्टेंटली मिनिमम 7 days 10 days होगा विथ ट्रिटमेंट अल्सो से काश प्रॉब्लम पकाऊँ पिला को माने पिला को तार एक्टिविटी लिमिटेड हो जाए पारे यहाँ
आजमा तो से केस रे आपण डाक्टर परामर्श नबा निहाती जरूरी ताकू नै जे आपण खाली कफ सिरप बा ठंडा मेडिसिन देके रखिबे मन रखितांतु। अच्छा नेक्स्ट आमे पॉइंट को आसीबा जे जो श्वास प्रॉब्लम ता होउची पिलांगर तर डायग्नोसिस जदि हम कहबा तर एक्चुअली कोन से फुल प्रूफ डायग्नोसिस टेस्ट नाही जेमति तंतु मलेरिया हला हम टेस्ट कर देले टाइफाइड हला टाइफाइड टेस्ट कर दोनी आर पाई टेस्ट नाही आको हम नॉर्मली समटाइम्स के जन सीवियर केसेस रे चेस्ट एक्स रे करू पल्मोनरी फंक्शन टेस्ट बा लंग फंक्शन टेस्ट करा जाय बट से ता मिनिमम बयस 5 वर्ष हवा दरकार छुआ को ता पूर्व सेटा करि होबने सेतरे हम देखु जे लंग्स रो कैपेसिटी किछि रेस्ट्रिक्ट हो जिगे ताकू एफईवी बोली को जे फर्स्ट एक्सपेक्टेड वॉल्यूम सेटा हम देखु एटा अपन जान परिबेने। अच्छा ता सहित हम समटाइम्स एलर्जी टेस्ट करू एलर्जी टेस्ट हम देखु जे को जिंस एलर्जी रहउछि पिलार जोथरे आजमाटा प्रेसिपिटेट करू तो ताकू हम देखु सेही जिंस को हम अवॉइड करू ता सहित सेरम रे हम देह रे ब्लड रे गोटा आईजी टेस्ट करू आईजी करके सेटा बॉडी ना नहीं कौन है देखो इओसिनोफिलिया ना सुनिथिबे आपण टेस्ट करा जाय इओसिनोफिलिया सो ये एब्सोल्यूट इओसिनोफिल काउंट बोली गोटे टेस्ट हम करके देखो तार अर्थ आजमा पाई कौन सी सिमती स्पेसिफिक टेस्ट नॉट अवेलेबल जे हम से टेस्ट करले आजमा पॉजिटिव बा नेगेटिव बोली कहबा केवल पिलार सिम्पटम्स जदि पूरा परफेक्ट एई सब जिंस को शूट करूचे फैमिली हिस्ट्री अछि रिपीटेड अटैक्स अछि ता सहित आम देखले नहीं पिलार किसी आम डायग्नोसिस को पूरा स्टाम्प करिया पय किसी एक्सरे फाइंडिंग देखुचंती बा आउ किसी जिंस सपोर्टिव फाइंडिंग देखुचंती ताको हम आजमा बोली कहबा। नेक्स्ट आसमा आजमार ट्रिटमेंट आजमा जमी कही आप प्रथम कौन कहे आजमार ट्रिटमेंट किसी नॉट अवेलेबल आमर माने ट्रिटमेंट रो टार्गेट है जे डिजीज को जिते डाउन करके पूरा सप्रेस करके रखा ताकि पिलार बयस 12 वर्ष पर्यंत आम पूरा टू दी पॉइंट जब ट्रिटमेंट रखा ये रोग आपंकर आस्ते आस्ते 80-90% चांसेस अच्छे 12 वर्ष पर रही तो ट्रिटमेंट रे आम नॉर्मली ठंडा सर्दी एलर्जी रिपीटेड एलर्जी मेडिसिन दो डाक्तर परामर्श नहीं ने बट तार मुख्य ट्रिटमेंट जदि आम कहबा इनहेलेशन एंड नेबुलाइजेशन जे मु फास्ट आपन कहि दे इनहेलर कोटा नेबुलाइजर कोटा ये जो जिंसटी आपन देखुछंती आको हम इनहेलर बोली कहबा। इनहेलर एक्चुअली दुई तीन टा कैटेगरीज रे आसे गोटे हला शॉर्ट टर्म माने अल्प दिन किछ दिन पई यूज करा पई गोटे हला लॉन्ग टर्म जोडा को बहुत दिन तक यूज करा पई खाली मन रखतांतु जोडा रे ब्लू कलर थिबो सेउडा को नॉर्मली हम शॉर्ट टर्म बोली को जोडा को रेड कलर पिंक कलर कैप थिबो ताको हम लॉन्ग टर्म एक्शन बोली को रेगुलर यूज करा पई तो आपन जेतेबेले अस्थमा श्वास रो अटैक जेतेबेले होउची पिला को मझे बाहर आपन मन रखता शॉर्ट एक्शन जोटा इमिडिएट काम करबा मेडिसिन को तुरंत स्टार्ट करेंगे नहीं जे आपन लॉन्ग एक्शन को देबे मन रखता ये है शॉर्ट एक्शन इमिडिएट यूज करेंगे दिन को 3 टाइम 4 टाइम लेखा यूज कले जे पर्यंत 3 दिन 4 दिन 5 दिन पर्यंत कंफर्टेबल न होइछे ये है डिजीज को तुरंत कमेया ताने सांगे सांगे पिला को जमते कंफर्टेबल हो निश्वास नबारे तकलीफ होबनी। लॉन्ग एक्शन मेडिसिन को आपन जो एडवाइस कराइछे तार काम होला जे लंग्स रो जो प्रॉब्लम अछि ताको से मॉडिफाई करबो बा जो मूल ट्रीटमेंट जो एलर्जी जिंसटा अछि लंग्स रे ताको से धीरे धीरे सेटल करबो तो जदि आपन खाली एटा देकी रहि गले पिला भलो होला छाडी देले एटा आपन एडवाइस कराइछे आपन नै नाहंती आपन बा किछि दिन देले तार डिस्कंटिन्यू कर देले ताने लंग्स तो ट्रीटमेंट ता आधा रहिला ना तार रिपेयर हे परलानी तनकरी आपन पिला पुणी 15 दिन पर सेही सेम रे पड़िबो ट्रीटमेंट असुविधा पड़िबो तो आपन को जतिक दिन पर्यंत लॉन्ग एक्शन इनहेलर यूज कराइबा पे एडवाइस कराइछे आपन सेतिक दिन कंटीन्यूअस यूज करबे समटाइम्स हमें 2 मास 3 मास 6 मास लेखा भी दो बट पिलार कंडीशन देखिकरी हमें आजमार ट्रीटमेंट है एक्चुअली हमें ताको स्टेप अप स्टेप डाउन ट्रीटमेंट बोली को ता माने पिलार सिम्पटम्स हिसाब रे अल्परु हमें स्टार्ट करू कमिला नहीं कंट्रोल को आसलानी आउ टिके स्टेप बढ़ू आउ गोटे स्टेप बढ़ू आम 6टा स्टेप अच्छे बढ़े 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 आम से हिसाब डाक्तर मान से आप रिपीटेड फॉलो अप जी बारंबार आपन पिलार कंडीशन देखिक स्टेप अप करेंगे जदि पिलार डिजीज कंट्रोल रोचे से स्टेप डाउन करेंगे एमती गोटे पोजिशन को आने ट्रीटमेंट को ताकि जमी आपन पिला को कंटिन्यूअसली आम देपर डिजीज को आम डाउन कर पूरा एकदम कंट्रोल रखिपर आपन बहुत समय माने कहते पेरेंट्स माने कहते जे ये जो इनहेलर बा नेबुलाइजर यूज करछन आपन जानथाते एटा हला नेबुलाइजर एटा तो आपन बहुत यूज करथिबे आगु केबे ना केबे बहुत सिंपल डिवाइस आपन नेबुलाइजर घरे रखि के भी देई परिबे बट नॉर्मली एटा हॉस्पिटल सेटअप पे यूज करा जाय एथिरे खाली डिफरेंस लाया जो मेडिसिन ता भीतर पडुची एटा होची आपनकर टिके अधिक डोज रे पड़े आ जोटा आपन इनहेलर यूज करछन एटा हला कम डोज रे मन रखता समस्त कन्फ्यूज हो जाते ना भावते यहाँ टे बेसी डेंजर बहुत हेवी थाए यहाँ बहुत लाइट डोज थाए रेगुलर यूज करने आराम से आप यूज करेंगे किसी साइड इफेक्ट नहीं आपको क्लीयरली कहीदे। अच्छा ये जो जिनस यूज कर नॉर्मली छोट पिला तो से समटाइम्स भारी साउंड हुए पिला माने नहीं पारते बहुत कानते तो से केस समटाइम्स पिला को शिफ्ट कर जाओ टिके लो डोज बट चली जाए आउ जदि यहाँ आप यूज कर जानते जो मेडिसिन आम इनहेलर बा नेबुलाइजर जो यूज कर मेडिसिन ये जिनस गुड़ा जो मेडिसिन यूज कराऊे कफ सिरप अपेक्षा माने पाखापाखि 1/15 1/10 1/20 ये डोज मेडिसिन थाए तार अर्थ आर जितकी डोज आम यूज कर इनहेलेशन पर्पस तार मिनिमम 15 गुणा 20 गुणा सिरप टैबलेट
थाए तेणुकर आप भावुत जेटा देले क्षति मुझे कहबी बिल्कुल सेफ एटा बरं सिरप टैबलेट टू बेटर सिरप खाऊ छुआ मैंने कफ सिरप पिला खाऊ जो पिला आप देखिए शोटिंग हम भारी पिला इरिटेट हम पूरा पूरा तार सब खाली माने आंक्सियसनेस छाती धड़ धड़ हम ये प्रोब्लेम बाहर हाथ थर ट्रेमर हम बट ये सब जिन नॉर्मल ये सब जिन हुए कहीं डोज बहुत कम थाए आउ सेकेंड जिन बहुत मिथ गोटे थाए कौन ना बहुत डिपेंडेंट हो जाती मुझे डिपेंडेंट बिल्कुल हमें कौन से पिला भी आपड़ जो भावुन एकदम भूल नॉर्मली डिपेंडेंसी केते आसे ना जिते आम गोटे जिनस को जोटा धरत मेडिसिन जो ड्रग्स खाऊँ जो मैंने धरत आल्कोहल है कि कोकेन है कि किसी गोटे मेडिसिन ड्रग खाऊँ जो मैंने डिपेंडेंसटा आसे ब्रेन रे मैंने से जिनसा रिपीटेड ब्रेन जाए डिपेंडेंसटा स्टार्ट हो जाए ये जो मेडिसिन आम यूज कर कफ मेडिसिन जोड़ा श्वास ये जिन किसी ब्रेन को जाए ही ना तेणुकर ये डिपेंडेंसी किसी प्रश्न ही उठुनि तो जो जो आम भावी चली इयर धरिक वर्ष वर्ष धरिक नहीं ये जिन पिला को बिल्कुल सुइटेबल नुहे जदि आप डाक्तर आपको पिलार कंडीशन देखिए एडवाइस करी निश्चित आप नियंतु आराम से सेफ रे नियंतु किसी प्रॉब्लम नहीं जमी आपको रिकमेंडेशन डोज जमी कहुई जमी कहली शॉर्ट एक्शन मेडिसिन दिन को 4 टाइम 5 टाइम लेखा जो शॉर्ट एक्शन मेडिसिन 4 टाइम 5 टाइम लेखा यूज कराए लॉन्ग टर्म एक्शन मेडिसिन को नॉर्मली दिन को 2 थर लेखा दि जाए थे लेखा दि जाए कंटिन्यू जाए रेगुलरली यूज करने पिला भल भी था बट तार कोर्स आपंकर पूरा कंप्लीट करार अच्छे नेबुलाइजर जो आप यूज कर जानता ये गोटे शॉर्ट एक्शन जिनस नेबुलाइजर के मास देखिए यूज कराए 4 दिन 5 दिन 7 दिन लेखा यूज करेंगे पिला वन्स डिजीज कंट्रोल को आसीगला आपको आम बंद करवा भितर भी मेडिसिन जो पका जाए से भी सही जिनस जोटा इनहेलर यूज कराए यहाँ खाली एडवांटेज डिसएडवांटेज है या जेटा करेन्ट दरकार आउटा कैरी करके नवा डिफिकल्ट आउटा पिला बहुत साउंड हवा जो पिला नॉर्मली प्रिफर करते बट ए डोज जेहेतु अधिक थाए तेणु जल्दी कमी जावर चांसेस अधिक नेबुलाइजर जोटा आउ इनहेलर जोटा सेटा टिके लाइट वेट पिला कंफर्टेबल बहुत 10-15 सेकेंड रे आपन काम सरजिवो आपको आपन पोर्टेबल जेहेतु ट्रैवल कर समय भी नहीं पारिबे बट जेहेतु डोज टिके लो थाए टिके समय लागे एथरे जल्दी कंट्रोल को आसीबोनी एथरे नॉर्मली आसी जाए सिवियर थिले आसीबोनी नेक्स्ट पॉइंट खाली केती कहि दिया भितर जे जेता आपण एटा यूज करजोंदी सब बेले दबा पूरा भल के सेक करिवे सेक करके तार गोटे स्पेसर अछि बिलो 6 इयर्स पिला डायरेक्ट केबे पाटर देबेनी नले सेटा चेस्ट बिल्कुल जीवन सब पाटरी ही रहि जो सब बेले आपण यूज करिवे स्पेसर ताको विभिन्न प्रकार कैटेगरी रे बहुत प्रकार साइज रे आसे स्पेसर ये सेही टाइप रो गोटे ताको लगया पे अछि एठी ताको एटा लगया पे गोटे मास्क also थिबो से मास्क को आपण तादरे सेट करिवे मास्क को सेट कला परे जेता आपण दोचने सब बेले मन रखथांतु ए मास्क नेबुलाइजर मास्क हो बा ए मास्क को मो सील हवा दरकार पार्टी नाक थमणी पूरा ता भीतर रहिबो सील कर रखिबे आ ता सहित आपण जते प्रेस करूछन एटा गोटे प्रेस देई सला परे कम से कम 10 to 15 सेकेंड्स पर्यंत ताको आपण होल्ड रखिबे ताकि निश्वास 10-12 टा नेले एटा धीरे धीरे चेस्ट को जीवो तो ताको आपण ध्यान रखिबे आपण धरंतु आपण दुईटा एडवाइस कराइछि गोटे देला परे ताको काढ़ी आनिबे पाखापाखि 30 सेकेंड्स ब्रेक रखिबे तापर आपण पुणी यूज करिवे पुणी आ गोटे पक देकरी ताको जेमते आपण कहै छै 15 ରୁ 20 सेकेंड पर्यंत मिनिमम 10-15 सेकेंड रखिले भी हेजिवो जति आपनकर एटा यूज करूछन शब्द फास्ट आपण यूज करा पर हल्के टिके सेक करनेबे काइना सेते आपण जो सॉल्वेंट थाई सेटा मिसिबा टिके दरकार बल्कि सेक करके तापर आपण यूज करिवे बारंबार एटा धोइबा किछ आवश्यक नै रनिंग टैप वाटर खाली आपण देखि कि ताको धोइ नेबे रगुडी कि धोइ कि पोछिले सेटा नॉर्मली एटा स्कार हे जाय खराब आपण माने मेडिसिन ता भीतर गला कि आपण जानि परिबे नॉर्मल रनिंग टैप वाटर धोइले नेगेटिव सोके देले बस दैट्स ऑल एति आपण करि परिबे नेक्स्ट हला जो यूज करूछन हमें ट्रीटमेंट जो दोछन ता भीतर बेसिकली दीटा प्रकार ट्रीटमेंट दो गोटेला ब्रोंको डायलेटर जोटा तुरंत चेस्ट जो कहले आपण कंजेशन ताको जेमति से खोलिबो आ गोटेला लॉन्ग टर्म मेडिसिन लॉन्ग एक्टिंग ब्रोंको डायलेटर जोटा डेली यूज करिया पई जो मानकर सीवियर केसेस थाए प्लस ता सहित स्टेरॉइड यूज करा जाय जेमति आपण आगो वीडियो रे कहि स्टेरॉइड बहुत सेफ औषध आपण डाक्टर परामर्श रे स्टेरॉइड नेबे जदि पिला को आपण बहुत सीवियर कंडीशन अछि समटाइम्स हमें खाइबा पे स्टेरॉइड औषध दो बट शॉर्ट टर्म पे 3 दिन 4 दिन पे दो नॉर्मली से 3-4 दिन जो स्टेरॉइड दो सेते एक्चुअली पिला को किछि प्रॉब्लम हुएनी प्रॉपर डोज जदि हम दबा बढ़िया करी डिजीज कमी जीवो आ सेते किछि पिलार जेमति स्टेरॉइड इनटू साइड इफेक्ट गुडा थाए आपण स्टेरॉइड ना सुनते डर लागतो ना बट एक्चुअली स्टेरॉइड आजमा पे गोटे गुण वाला जिंस बहुत माने ता पे गोटे एक्सट्रीमली इंपोर्टेंट जिंस स्टेरॉइड बट ताको आपण कोशन सहित यूज करा जरूरी तो आपनकर स्टेरॉइड को हम समटाइम्स खाइबा पे दो जो माने सीवियर केसेस एक्यूट केस इमरजेंसी काजुअल ड्रेस पहुंचते पहली हवा प्रॉब्लम नहीं कि श्वास रे तो हम इंजेक्शन फॉर्म रे भी दो और समटाइम्स हम इनहेलेशन फॉर्म जो हम कहलु इनहेलर भितरे बा नेबुलाइजर भितरे भी यूज करके दो जानता तो पिला को पई ए जो शॉर्ट टर्म स्टेरॉइड गुडा हम यूज करछन बहुत से एते किछि साइड इफेक्ट नहीं लॉन्ग टर्म भी हम पिला को स्टेरॉइड दो बट जो इनहेलेशन स्टेरॉइड दो लॉन्ग टर्म एक्शन सेतरे भी सेमति साइड इफेक्ट ऑलमोस्ट नहीं 4-5% जदि पिलांकर केजन पिलांकर टिके प्रॉब्लम हुए नले नॉर्मली सेतरे किछि हुएनी काना से डोज टा बहुत लो थाए सेतरे किछि पिला को क्षति हुएनी तनकर आपन को जेमति 2 मास 3 मास लेका कोहा हे जे तरंतु गोटे विंटर सीजन आसला आमे जो मनकर सीवियर बा मॉडरेट कैटेगरी पिला मन थांदी तांको हम कोजे कंटीन्यूअस यूज करंदु रेगुलरली
ताको आपण ब्रेक करेंगे इवन दो पिला आपन डिजीज पूरा कंट्रोल को आसी पिला कंफर्टेबल बिल्कुल कासनी सही पारुचे आराम से किसी प्रॉब्लम नहीं स्टिल आपन रेगुलर मेडिसिन से रहिबे बिल्कुल ताको क्रोनिक रेगुलर ट्रीटमेंट जो आपन इनहेलेशन दिया है ताको बिल्कुल डिस्कंटिन्यू करेंगे नॉर्मली जो श्वासटा पिला हुए ताको आम 4टा कैटेगरी करूँ गोटे है आपंकर इंटरमिटेंट आ गोटे है परसिस्टेंट इंटरमिटेंट गोटे है कौन ना जब पिलार सिम्पटम्सटा सप्ताह 2 थर कि कम रोचे पिला आपंकर माइनर किसी एक्टिविटी सेमती किसी खास लिमिटेशन रोने राति टाइम पिलाटा मसरे 2 थर अधिक तार बाहर नहीं प्रॉब्लम कहला इंटरमिटेंट से एक्चुअली आम बेसी लॉन्ग टर्म मेडिसिन दौना आम सर्ट टर्म मेडिसिन देखिए मैनेज करूँ आउ परसिस्टेंट जोटा तार पुणी 3टा कैटेगरी अच्छी आप डिटेल जाना दरकार नहीं तथापि शुणी था माइल्ड मॉडरेट सीवियर तमाने माइल्ड परसिस्टेंट मॉडरेट परसिस्टेंट सीवियर परसिस्टेंट तो यही जो कैटेगरी नहीं करी पिला आम डिसाइड करूँ जे तार ट्रीटमेंटा लॉन्ग टर्म पूरा चलो ना सर्ट टर्म चलो तो आपको हिसाब डाक्तर हिसाब से जमी ट्रिटमेंट एडवाइस कराई से हिसाब से जी नेक्स्ट आम आसवा तार प्रिवेंशन पार्ट को फाइनाल पार्ट प्रिवेंशन जो आम कहते आस्मा तार फास्ट जिन तार आप ट्रिगर्स को एवॉइड करेंगे जो जिन कहले आपको धूली धुआं ठंडा पानी हवा कुहुड़ी काकर आपंकर ये जिन को पूरा एवॉइड करेंगे आप मास्क यूज करेंगे शीत दिन सारा जो पिला बाहर को जाऊँ आउटडोर को स्कूल जाऊँगी खेल जाऊँगी कौन करें मास्क यूज करूँ ताकि बहुत अंश से डस्ट स्मोक को रोकीदेव आप हैंड वाशिंग बहुत जरूरी रिपीटेड हैंड वाशिंग करने द्वारा पिला इन्फेक्शन चांसेस कमी जाए ठंडा सर्दी इन्फेक्शन है ही तो आजमाटा ट्रिगर हो जाए ना तो आप केयरफुल रही पिला को कौन सी मेडिसिन पेन किलर बा आस्पिरिन भाया मेडिसिन जब दौरान डाक्तर परामर्श दिंतु से नॉर्मली आजमा प्रेसिपिटेट होवार चांसेस थाए घर जब पेट्स रखिंट भी केयरफुल रुहतु पिला को डायरेक्ट कंटाक्ट को आणतुनि पिला को आपंकर ठंडा सर्दी रिपीटेड न होगापाई फ्लू वैक्सीनेशन प्रति वर्ष वर्ष निश्चय इन्फ्लुएंजा वैक्सीन जोटा कहते लगातु रिपीटेड अटैक्स गुड़ाक से बहुत अंश कमिज बाकी आपंकर एनवायरनमेंट कंट्रोल पोल्यूशन जमी कम रही भी ध्यान रखिए पिला को आपंकर जी कहवा ये जिनस गुड़ाक ये कौन सी पिला को आपंकर नाई जे देदेला आम कला मैंने सांगे सांगे पिलाटी भल होमती कहली ये जिनस परसिस्टेंटली आम जो ध्यान रखा ताने आस्ते आस्ते आपन पिला ये आजमा जो रिपीटेड अटैक्स गुड़ाक बहुत अंश कमिज पिलाटा गोटे सुस्थ लाइफ मेंटेन करेंगे आप प्रथम कही 12 वर्ष पर्यंत आमको टे ध्यान रखार अच्छे 12 वर्ष पर 80-90% पिला सब ठीक है जाए मुझे तो कह 12 वर्ष नॉर्मली जाते छुआ नॉर्मली 7-8 वर्ष मैक्सिमम 9-10 वर्ष भितर ये जिन सब सर्ट आउट हो जाए तेणुक आप पिला जदि यही जिन सहित सफर करुचे मुझे ये जो जिन जहाँ कहले आपको भिडियो टे भल कि ध्यान रखिए आपंकर जमी आउ थे फाइनालाइज कर दिए समराइज कर दिए जे पिला आपंकर आजमा गोटे रोग नुहे आजमा हूँ आम नॉर्मल बॉडी रिएक्शन तो सेटा समटाइम्स के जन पिला सीवियर रिएक्शन होकर प्रॉब्लम हुए जोटा स्पेसिफिक ट्रीटमेंट नॉट अवेलेबल आमर आजमार टार्गेट है ट्रीटमेंट टार्गेट है डिजीज को सप्रेस कर रखा डाउन कर कंट्रोल रखा सो दैट गोटे सर्टन एज पर पिलाटा नॉर्मल अडल्ट लाइफ को आसीज जो सी कंप्लीटली फ्री फ्रॉम आजमा भाया लाइफ को मेंटेन कर पार तो मुझे भावुँ भिडियोटी आपको निश्चय भल लगी आजमा आपको जहाँ किसी भी डाउट थी निश्चय किसी ना कि मुझे भावुँ क्लीयर करी भिडियो केमती लगे भल लगे लाइक करेंगे शेयर करेंगे सब्सक्राइब करेंगे नेक्स्ट वीडियो पुणी देखा